नमस्कार, वेलकम टू आवर डिस्कशन ऑन द एस्टैब्लिशमेंट एंड सस्टेनेबिलिटी ऑफ मेल डांसर्स इन टर्म्स ऑफ सोशियो इकोनॉमिक सिस्टम एंड प्रणाम. टुडे वी हैव विद अस नानदर ग्रेट गुरु पंडित पद्मश्री एंड एमबीए अवार्ड विनर गुरु प्रताप पावर जी. एंड I think he doesn't need any introduction because his name is his like identity, and it is really like he did so many performances all over the world, and he like in one sense we can say he's one of the like cultural ambassador of India, and who took our Kathak in the global scenario in early ages. And we all know how he is like as a guru, as a choreographer, as a soloist. At his age, I think he was like, when I was discussing with him, like from Sangeet Natak Academy, he has been told like he is the senior most performer at today's time, like solo, as a soloist. And I am really fortunate to have him in the discussion because we are like the dancer, we are the follower of these like great dancers and gurus, so that we can have a path to follow how to sustain in this field. Yes. As an artist, we don't believe in any gender discrimination, but a male without earning, we can't believe in that. So, welcome, Pranam. Jio beta, Malik, my blessings, heartiest blessing for you for organizing this and giving me this. You spoke so many high, very no, highly. You did it. तो मैं ये जानना चाहूंगा कि आपका मतलब बचपन से आपका जर्नी कैसे शुरू हुआ, आपका फैमिली बैकग्राउंड क्या था, इसके बारे में अगर आप थोड़ा चर्चा करेंगे शुरुआत में. ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, अच्छा हुआ ये तुम पूछा. मैं कंपेयर कर रहा हूँ, जैसे मैं अभी नाम लिया था, जय हमारे चिकू भैया है, दीपक है, ये सब उनको सबको गोद में मैंने खिलाया हुआ है. तो ये लोग तो आई विल लुक एट हिम एज कि ये लोग दे आर वेरी लकी, दे आर बॉर्न इन द फैमिली ऑफ ग्रेट आर्टिस्ट. पर मैं आई एम बॉर्न इन फैमिली ऑफ द मराठास, मराठा क्षत्रिय फ्रॉम महाराष्ट्र. सो आई ऑलवेज से समटाइम इन द रेफरेंस दैट माय फोर फादर्स नी ओनली फ्यू फोर थिंग्स, द हॉर्स, सोड, mutton and daru, drink, that's all. But so that's why I feel very surprised, people feel very amazed many times. Asha Bhosle, she's my relative, whole family is our relative, she has said many times, people must have heard her saying that they were all wondering that how will I do it, because I don't have any background of music or dance or anything, but somehow or other I'm born in that family. I was opposed a lot. My father was very annoyed when I only said it, that I want to learn dance. One thing I'll say, I was very small and fascinated always with Nataraja's pose. I don't know what, very small boy, but looking at that all the time, still remember, and we'll try to make the Nataraja pose. And that was my starting. So I used to love to watch dancing. I was opposed like anything. I did 3 days hunger strike, and I tried to manipulate or say kind of a false threat to my parents by saying that maybe you don't want to pay my fee in the class, so I will not eat. So you can, but I want to go to dance class. And eventually my mother told my father that let him go with little craze. I say abhi sare chhod chhad ke aa jayega, and then that's how I could come in it. I am from Indore, Madhya Pradesh. How old are you was that time? That time I think I was in my teenage, maybe 13 or something.
वहां इंदौर में शुरू किया है डांस को। अब एक के बाद दो टीचर से वहां सीखा है, एक तो जो सबसे पहले जिनके क्लास में गया, हिज नेम इज ही इज नो मोर बट अरुण कुमार जी, नटराज अरुण कुमार, दे यूज्ड टू कॉल हिम। सो बट नाउ व्हेन आई लुक बैक एंड इवन देन आई हैड रियलाइज्ड दैट प्रॉब्ली हिज नॉलेज वाज वेरी लिमिटेड, बट इन दैट टाइम डांस वाज हार्डली दैट नॉन, इवन व्हेन आई वेंट टू दिल्ली देयर वर हार्डली एनी डांसर्स। So, and you were the first Gandhavant Shagret, no? Maharaj ji ke aap pehle Gandhavant Shagret hai. Which Maharaj ji? ये सबसे आपने बहुत सारे अवार्ड्स का नाम लिया मेरे लिए और मिले हैं मुझे बहुत से अवार्ड्स मिले हैं, पर मैं अपनी लाइफ का सबसे बड़ा अवार्ड तो यही समझता हूँ कि मैं बहुत सौभाग्यशाली हूँ जो मैं अपने गुरु जी का पहला गंडावन शागिर्द हूँ। और ये बात इट गोज बैक टू 1958 फरवरी फर्स्ट वीक आई हैड रीच टू दिल्ली। अंटिल देन आई वाज डूइंग भरतनाट्यम बाय द वे, माय कजिन कमल कीर्तिकर, एज आई वाज मेंशनिंग आई शुड लीव दैट आउट, फ्रॉम टू टीचर्स आई हैड लर्नड, बट दे वर व्हाट दे हैड टॉट वाज नॉट अ प्रॉपर डिसिप्लिन डांस फॉर्म्स, यू नो सम आइटम लाइक शिकारी कर दिया कुछ कहते। One of the teachers, I even said that you are learning Kathak, Bharatanatyam, Manipuri, Kathakali. Also, I used to tell people that I am learning four styles. That time, it was only these four styles were officially recognized. But my cousin Kamal Kirtikar, she is my first cousin, my Bua's daughter. She earlier she had discouraged me, but eventually when she thought that I want, she had gone. Madam Menka had taken her. And she had learnt dancing, but we didn't know because those days people used to hide that their daughter is dancing. Anyway, then she returned, when she saw I'll do it, in Delhi, that Ramlila is still going on. 57, Ramlila started in Bharatiya Kala Kendras in Delhi. And I'm talking about 58. So second Ramlila, which is still going on. They need dancers and boys and girls and more boys rather for Ramayan. And I was my final year and my graduation. I got a letter from my didi that if you want to come now, you come. At the month of February, it was a very difficult decision. I talked to my principal in Indore Christian College. I graduated from there. So Mr. Langar, he said, Dekho bhai, you are going to be a great dancer. We are very proud of you, whatever you do. In college, I used to perform. So I was quite, you get attention, those senior professors and our principal. He said, it's better graduation you can do next year also. But this is an opportunity that you're getting an invitation from Delhi. That's why I came to Delhi. So thinking that I will continue my Bharatanatyam. Right? For first week of 1958 February, and there I met Maharaj ji. And Maharaj ji was asked by Sumitra ji, Sumitra Charitaram. Bharatiya Kala Kendra was very small in Pusa Road, and small. Other day I was looking at Rita Bhandari. She mentioned about Bharatiya Kala Kendra. So which is now Sriram Bharatiya Kala Kendra, is a very, very great building and everything. Yes, yes. That time it was only one on Pusa Road, it's not. Everybody was doing the class there. So Maharaji was asked to take my audition. So I said, so Maharaji sat on tabla. And but when we met, initially we used to move like friends. Our age difference is not too much. Maybe 4 or 5 years. So, but he was asked by Sumitra Charitaram ji ki in iska ye to badi baat hai ki to graduation kar raha hai, BA kar raha hai, aur idhar dance mein interested hai, par iska dekho dance. So I'm ready for the audition. Maharaj ji was in tabla. I told Maharaj ji very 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 confidently ki main to Bharatanatyam karta hoon. मेरे साथ कौन बजाएगा? आए मुझे तो मृदंगम चाहिए बजाने के लिए।
So he said, नहीं नहीं हम ही बजा देंगे जो. तो I very boldly asked him, आपको मृदंग बजाना आता है क्या? He said, नहीं अभी इसमें कर लो हम बजाते. So he was very confident that this is Gauri Naik, Ganesh Udai, this one, then and Tillana, Darbari Tillana. My hand is still like, and here is a gadda. I did for Bharatanatyam so much I had worked on. And I, my Bharatanatyam guru was, I'm sorry to say, he had put my mind that Kathak, never say Kathak, is a sin to do. That kind of mind taking in my mind, I came to Delhi. ये कोठे वाले का डांस है, इसका पोल इसका नाम नहीं लेना. दिस इज व्हाट माय द भरता है सो कॉल्ड बट ही नेवर टॉट मी हार्डली एट एट दैट टाइम लाइक व्हाट वाज द रेशियो ऑफ पार्टिसिपेटिंग लाइक स्टूडेंट्स अमंग लाइक बॉयज एंड गर्ल्स, उसका रेशियो कैसा था? मतलब कितने सारे बॉयज? आई टेल यू दैट फॉरगेट अबाउट इवन गर्ल्स एंड बॉयज. यू बी दिस पीपल विल नॉट बिलीव इट. आई एम श्योर पीपल आर दैट दैट एरा. आई एम टॉकिंग अबाउट 58-59 विल नो एंड व्हाट आई एम सेइंग. इन दिल्ली देयर वर हार्डली एनी डांसर्स, यू विल नॉट बिलीव. एंड वी हैड सो मच प्रॉब्लम फॉर दैट रामलीला. इवेंचुअली फोर प्रोफेशनल डांसर्स मेड फॉर रामलीला. आई एम टॉकिंग कथक वॉज शो महाराज जी वॉज टीचिंग कथक क्लासेस. महाराज जी वॉज टीचिंग लिटिल चिल्ड्रन. But Ramlila was the main thing that time, which is going on still. So that उसके लिए फिर उन लोगों को बुलाना पड़ा चार वहां से. फिर few drawing teachers, कोई singing teacher, उन लोगों को बुला के देवुदा देवेंद्र शंकर रवि शंकर जी इज देवेंद्र शंकर. We used to call him Debuda. Debuda. This is number two brother. Eldest Uday Shankar ji, then Debuda, and then Lakshmi Shankar ji's husband, and then Pandit Ravi Shankar ji, like that. There are four brothers, if I'm not wrong. So Debuda was our director, and Kathak class was going on. Then Maharaj ji was trying to make my mind. Now we used to move like friends. So Maharaj, some or other, we attracted each other, and we had some chemistry. So we came together, and I spent a lot of time with him in Kendra. There's nothing to do, but even then I'll be there. He will sing film song and things like that. He wanted to be singer also. So film song he used to sing and I'll listen. That kind of relationship was there. Thinking that I'm going to learn Bharatanatyam, I'll find some guru. But then he worked on my mind that Kathak sikho, ye wo. And I'll quickly tell you, make me short, hardly three tihai, three or four tukras, and the three, four tihais. He taught me. He didn't have proper class for the advanced student. He used to teach children. And Pusa Road, where the Bharati Kala Kendra was, there hardly anywhere near the staircase here, there, wherever get the place, he will teach me. And just coincidence, Kumudini Lakhya, she was our senior, but her scholarship was going on. So learning from Shri Maharaj ji. Her paper fell down and I said, in Marathi, I told her, your paper is fell down. She said, what the form hai? She also told in Marathi that there's a form for the scholarship. You need it. I said, no, what will I do it? She said, fill it. I said, me? Oh, the people are so... 10 years learned Kathak. I know hardly three tukda and ek tukda tihai khali bhari nahi aata tha. She said, what? If you don't do it, you will, anyway, you will not get it. But try, maybe you'll get. Wow. So I never forget what he said. And I did it. And I couldn't believe that I got the scholarship of Kathak in comparison of so many people who learned 10 years. And one टुकड़ा इवन आई कौन खाली भरी. महाराज जी ने बोला एक एक काम करना है, चुटकी पर जाके बोल देना इसको. नहीं हो रहा है. हाँ, और इट वाज नॉट, पीपल वर नॉट हैप्पी, पीपल वर शॉक्ड. एंड यू नो हु गॉट विद मी? पंडित कृष्ण कुमार जी इज वेरी सीनियर पर्सन. आई एम टॉकिंग नो मोर. कृष्ण कुमार, his students इज जितेंद्र महाराज दिस डेज यू हियर. एंड his disciples Kamalini, Nalini Kamalini. So Nalini Kamalini's Dada Guru.
and me. Compare is where the two scholarship that he got. But problem came that ministry said, anybody that time, anybody will get the scholarship, State Shri Maharaji, State Shri Maharaji. And I said, no, he is very nice. I have great regard for him. He's my Guruji's chacha, his guru. But I made up my mind for Kathak only Maharaj. You know why the ministry was saying no? They thought Maharaj is too young to teach and scholarship. Another money will be wasted. He will not be able to teach. And Mohan Rao Kalyanpurkar, I'll never forget his forget. I told him, I said, tell the ministry, please take your scholarship back. If I don't get to learn from him, I'll rather continue my Bharatanatyam. So me and Maharaji waiting like this, literally, that what Mohan Rao Kalyanpurkarji will bring the. He brought news, ke tumhara ho gaya hai, because ministry meeting karke ye bola hai, ke achha, if he can't come back if he's not good training he gets, because he's dying to learn from him. And also it will be a good test whether Maharaji can teach his college holder or not. It's a very nice story to be motivated. Yes. It's such a fire that our class, though our class was looked at an unwanted child, but in 6 months, दुनिया बदल गया एकदम. अकेले से लेकिन शुरू हुआ था गंडा बंद के. वो गंडा बंद का डेट मैं बताना चाहता हूँ, थर्सडे 5th फरवरी 1959. उस दिन गंडा बांधा है. अभी भी कभी कभी जब मैं इंडिया में होता हूँ तब तो लेके जाता हूँ थाली में दक्षिणा वगैरह. एंड व्हेन आई एम हियर आई कॉल हिम एंड आई टेल हिम क्या हुआ ये क्या है आज. सो आई टेल हिम ऑलवेज आई टेल हिम आप भूल जाते हैं बट यू हैव आपने यू हैड डन द बिगेस्ट मिस्टेक ऑफ योर लाइफ यू अडॉप्टेड मी एज अ गंडा में शागिर्द. तो सुपर टुडे द डे 5th फरवरी 4th इज हिज बर्थडे लाइक वाओ इट्स लाइक वन डे आफ्टर हिज बर्थडे नेक्स्ट डे. सो दिस वंडरफुल एक्सपीरियंस आफ्टर दैट ट्रेक के उस पे मेरे बाद तीर फिर सागर तो हजारों आए और आज महाराज जी ने डांस को कहां से कहां पहुंचा दिया. बट मेरे लाइफ में अगर अभिमान कभी नहीं करना चाहिए इंसान को, पर मुझे बेशर्म होके कहना पड़ता है कि मुझे एक ही बात का अभिमान, अवार्ड वार्ड सब ठीक ठाक है, नाम ठीक है, मुझे ये बड़ा है कि मैं मेरे गुरु जिनका हर दुनिया के हर कोने में कत्थक हो रहा है, उनका डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट इन्फ्लुएंस है, उस गुरु का मैं पहला शागिर्द हूँ गंडा में. और कुल टोटल 8 या 10 मेरे. लेट मी क्विकली टेल यू, मेरे 14 साल के बाद मनोज शुक्ला को गुंडा मानता, मेरे 35 साल के 35 years after me, he tied गंडा to Saraswati Sen. Then after that, Kiran को तो recently किया है. Then his own son Deepak and Chiku and daughter, 50 years after me, and that's full stop. So Marathi's also. आपको ये अभिमान मतलब बिल्कुल जस्ता है. ये आनंद एक्चुअली ये आपके विश्वास गुरु के ऊपर और आपका जो डेडिकेशन बस उसी का दिखता है. तो एनीवे तो मेरा जो जिस टॉपिक में मैं बातचीत करना चाहता हूँ आज का आज नहीं पूरा पूरा समाज में जैसे कि हम तो ये सोचते हैं कि कलाकारों का कोई जात या कोई रिलीजियन ऐसे कुछ नहीं होता है और जेंडर डिस्क्रिमिनेशन कुछ नहीं होता है. वो कलाकार होते हैं कला को अपना के वो जीवन में चलना चाहते हैं पर उसको चलने के लिए बहुत ही दुविधा मतलब मुश्किलें सामना करना पड़ता है. तो आपको कैसे लगता है कि जो आने वाले पीढ़ी है उनको कैसे इस फील्ड में आना चाहिए ताकि हर एक चीज का कुछ प्रिपरेशन होना जरूरी है और फिर वो जब काम शुरू हो जाता है उसको कैसे बैलेंस करते हुए वो आगे लेके बढ़े इसके बारे में आगे बता रहा हूँ. मेरे ख्याल में उसका एक वन ऑफ द बेस्ट एग्जाम्पल्स हूँ. मेरे से ऐसे बहुत सारे होंगे. जब मैं शुरू कर रहा जब घर से हाँ भी हो गया था आसपास के लोगों ने शुरू किया अरे इस लाइन में क्या रखा हुआ है तुमको खाने तक के पैसे नहीं होंगे. तो मैंने कहा यार खाने तक के पैसे नहीं होंगे ये क्या बात हुई.
अच्छा अगर ऐसा भी हुआ तो मैं एक टाइम खाना खाऊंगा, और इतना मुझे आज भी विश्वास है कि इतना तो मैं कमा लूंगा कि मैं एक टाइम खाना खा सकूं। तो मुझे आप कुछ मत बोलिए, मैं तो करूंगा ही करूंगा। और आज ईश्वर की दया से 5-7 आदमी रोज खा सकते, पर मैं एक टाइम ही खा रहा हूँ। गए 25 सालों से मैंने लंच नहीं खाया, इसीलिए मैं अभी तक मैं कर पा रहा हूँ डांस। के लोगों की बात मालूम नहीं, मुझसे पूछते हैं लोग ऊपर हैरान हो जाते हैं सुन के, ये 25 साल से लंच बिल्कुल कंप्लीटली नहीं, एक ही टाइम खाता हूँ। और वो एक वो वाली बात सच निकली, अभी भगवान दया से 5-7 लोग रोज खा सकते हैं घर में। इतना है मेल डांसर को प्रॉब्लम्स होती हैं, और इट इज वेरी चैलेंजिंग। फर्स्ट थिंग, एक तो ये हो जाता है लड़कियों के लिए एक फायदा है, आई एम कंपेयरिंग, एक तो समाज से शुरू, अब तो थोड़ा आप लोगों का टाइम तो बहुत अच्छा है कि मेल डांसर का, हमारे टाइम अभी तो सब बराबर है, बराबर है सब। हमारा जो हमारे टाइम तो एकदम तुच्छ निगाह से देखते थे कोई लड़का डांस करना चाह रहा है उसको तो हाँ। अच्छा, तो लड़कियों के लिए है, मेल डांसर पर प्रॉब्लम होती है उसको जीविका बनाना, अपना करियर बनाना उसी के ऊपर। देखिए सिंपल एग्जांपल ये है कि जैसे मुझे ही कहा गया था कि अच्छा तुम कर लोगे तो फिर बीवी बच्चों को खिलाओगे, तो मैंने कहा ऐसी बात है तो मैं शायद ही नहीं करूंगा। तो बोले अच्छा, और फिर वो वही बात वाली बात, तो मैंने कहा एक टाइम खा लूंगा, उतना कर लूंगा, मैं शादी भी नहीं करूंगा, बच्चे भी नहीं। पर वो सब हो गया, भगवान दया से शादी हुई, बच्चे भी हैं, सब है, लेकिन वही हो जाता है मेल डांसर के साथ। फीमेल डांसर का बड़ा एक बढ़िया एक चीज है कि वो हुई, उसके बाद में ये हो जाता है कि मैरिज अगर हुई तो हस्बैंड के ऊपर, हस्बैंड के तो अच्छे होते हैं, उनको ही घर का मेन कमाई करनी पड़ती है। मेल डांसर्स का क्या है, उसकी शादी अगर होते ही ये शुरू हो जाता है कि उसकी जिम्मेदारी बढ़ जाती है वाइफ के लिए, फिर बच्चे होते हैं उनके लिए, इस सब के लिए ये बहुत मुश्किल है इन कंपेरिजन टू गर्ल्स, लड़कों को ये एज ए करियर लेना। पर अब ईश्वर की दया से एक बात है, इतना मैं इंडिया का ज्यादा एग्जाम्पल दूंगा, बाहर भी हो गया है, अब तो बहुत प्रचार प्रसार हो गया है, तो अगर लेते भी हैं तो, और आपको सही गुरु मिलना चाहिए, वो बात बहुत जरूरी है, आपको सही गुरु मिलना चाहिए। गुरु मिलने के बाद आपको उसके अंदर एकदम सोच लेना चाहिए कि मुझे बस यही करना है, और बहुत ज्यादा होता है। हमेशा अपने स्टूडेंट को भी बोलता हूँ कि गुरु इतना सिखाएगा, तुमको इतनी मेहनत करनी पड़ेगी तो तुम्हारा इतना बढ़ेगा आगे, ये इतना इतना पेशेंस हो तो सीखो, तो मत सीखो, तो ये बात सच है, तो हमको इतनी मेहनत करनी चाहिए। तो मुझे कई बार सोचता हूँ आपका, आप लोगों का टाइम अच्छा है, कम से कम मेल डांसर को इतना बढ़िया इतने अवार्ड मिलते हैं और सब मानते हैं लोग, और कमाए, और कुछ नहीं होगा, मान लो परफॉर्मर नहीं बना तो इंडिया की बात कर रहा हूँ, कम से कम हर स्कूल में मोर और लेस डांस अभी अभी तो शुरू हुआ, अभी शुरू हुआ, और मुझे बहुत खुशी होती है एंड दैट एनकरेजेस कि ठीक है यार नहीं हुआ अगर होगा, अब तो बहुत कितने डांसर्स हो गए कम्पेयर टू आवर टाइम, तो इवेंचुअली एक स्कूल में तो मिल जाएगा ना, तो पर उसको और अपना गुजारा हो जाएगा। और डांस ट्रुप्स हैं, डांस के ग्रुप्स हैं, तो मैं डिस्करेज नहीं करूंगा, मैं तो कहूंगा मेल डांसर को जरूर आना चाहिए इस फील्ड में, बिल्कुल घबराना चाहिए, बिल्कुल नहीं मैं भी इसी सोच को लेके चलता हूँ। और मुझे आप सबको देख के जो इंस्पिरेशन मिलता रहा है उसी को मैंने कोशिश की ताकि सबको वही सोच आगे बढ़ाए, क्योंकि मुझे पता है आपको शायद याद नहीं होगा 2003 एक्चुअली आई केम टू लंदन फर्स्ट टाइम इन 2002 एंड इन 2003 लाइक विद एंड आई एम रियली फॉर्चुनेट लाइक सुजाता दी, सुजाता बनर्जी डांस कंपनी, सुजाता दी इनवाइटेड मी एंड इट वाज लाइक ओपनिंग फॉर मी एंड इन 2003 आई परफॉर्म सोलो इन नेहरू सेंटर एंड आफ्टर माई परफॉर्मेंस यू केम एंड आपने मुझे ब्लेसिंग के तौर पर उसी टाइम 2002 में 3 में आपने $20 दिए थे और बोले कि, और ये तो आशीर्वाद है, वो सबसे बड़ी बात जो है जो मुझे दिल को इतना मतलब वो एनकरेज मिला था, आपने बोले नहीं बेटा तुम बहुत अच्छा किए हो और तुम एक मेल डांसर हो, मुझे पता है कि मेल डांसरों का जीना कितना मुश्किल होता है, इसको जीवन को आगे बढ़ाना डांस को लेके मुश्किल होता है, मैं समझता हूँ,
तो उसी दिन से मुझे पता है कि यस, अगर ऐसे कोई बड़े मतलब कलाकार गुरु ऐसे बोलते हैं तो, पर फिर भी वो अगर इनकरेज करते हैं तो ये भी हमारा भी जिम्मेदारी बनता है ताकि आने वाले पीढ़ी को थोड़ा सा रास्ता दिखाए कि हाँ ये मुश्किल तो है पर इतना मुश्किल नहीं कि तुम इसमें चल नहीं सकते हो। वो एक जुनून जिसे क्लब है उर्दू में, वो होना चाहिए। और जैसे मैंने बताया कि गुरु की कृपा होनी चाहिए, गुरु अच्छा मिलना चाहिए, मेहनत हो तो उसमें नहीं। मैं बहुत एनकरेज करता हूँ मेल डांसर्स को। हाँ। और मैं देख ही रहा हूँ, मैं अभी यहाँ पर मेरे दो स्टूडेंट का नाम ले रहा हूँ, एक तो अकरम खान है, उसको मेरे ख्याल अभी कैन यू बिलीव वो इतना बिजी रहता है अभी। हाँ। कोरोना की वजह से उसके 70 प्रोग्राम कैंसिल हुए, यानी एक आर्टिस्ट के 70 प्रोग्राम बुक्ड हैं ऑलरेडी। तो सोच लो किस जगह पर Yes, है we वो, all know him. Akram वो Khan और is a name. मैंने अपनी लाइफ में एक एक घंटा बांधा है, और वो उसको अकरम को बस फुल स्टॉप। मिस लाइक अपने आप को नहीं समझता हूँ कि मैं घंटा और बांधू, मैं मेरे अपनी बात है, अपने विचार है। पर देखो मेरे को मालूम ही था कि ये मेरा इतना नाम करेगा, पूरी दुनिया चिट्ठियां आती है उसने इतना नाम किया। और दूसरा बलबीर सिंह यहाँ पर है, उसने कंपनी खोल रखी है, उसको थाउजेंड्स में मतलब ग्रांट मिलती है आर्ट काउंसिल से, यहाँ से ट्रिप चला रहे हैं। लड़के भूखे रह जाएंगे पर करेंगे। लड़कियों का क्या जरा सी प्रॉब्लम, कई बार मैंने देखा है, ड्यू रिस्पेक्ट टू ऑल द गर्ल्स, तो इतनी सारी हैं, लेकिन जनरली देखा है कि जरा सी प्रॉब्लम्स होंगी तो फिर वो फिर छोड़ छाड़ देती हैं, फिर और भी कई डिफिकल्टीज आ जाती हैं, कभी कभी उनके इन-लॉज अलाउ करते हैं, एक्चुअली दीज आर द प्रॉब्लम्स फॉर द सोसाइटी। एक्चुअली वो लड़की तो चाहती है करने के लिए क्योंकि इसलिए वो कलाकार बनना चाहती है, पर ऐसे समाज ऐसे इसको बांध के रखा है कि नहीं शादी के बाद तुम्हें ये नहीं कर सकते। ये समाज के पाबंदी है, ये कोई कलाकार की मतलब चाहे, और लड़कों का भी लिए भी कि अगर कोई चाहते हैं कि ठीक है चलिए मैं एक आधा मतलब खाना एक बार खाने से भी मेरा चलेगा, पर समाज आपको फोर्स करते हैं नहीं ये करना नहीं है तुम्हें ये करना है। तो यही इसीलिए मेरा ये मतलब चर्चा, क्योंकि कितने सारे लड़कियां भी है जो इतना अच्छा करते हैं और इतना उनको मेहनत करना पड़ता है उनको जीने के लिए ताकि उनके फैमिली से एकदम वो स्टेप लेना पड़ता है, पर ये तो कलाकार की लाइफ है। पर ऐसे ही मतलब आई तो है, पर मैं मेल लड़कों को बहुत एनकरेज करता हूँ, जो भी जिनमें अंदर बात है, बहुत सारे लड़कों को, तुमने अपना एग्जांपल दिया है, ऐसा यू आर नॉट ओनली वन, पर मैं हमेशा, अब ट्रिनिदाद में मेरे पास 12 लड़के थे और काम कर रहे हैं ट्रिनिदाद, मैंने कितनी जगह काम किया और मेरे स्टूडेंट चला रहे हैं। जब मैं गायना, आई एम द फर्स्ट वन इन होल इंडिया चोजन बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टू गो आउट एंड टीच, एंड दैट इज इन 1972, तो और मेरा उस वक्त पूरे इंडिया में काफी नाम था गुरु के आशीर्वाद से, तो सब छोड़ के एक छोटे से जगह पर जाना, दो लोगों ने मुझे भेजा वहाँ। उस समय मैं बहुत रिलेक्टेंटली आया हूँ, मैं उसको स्टोरी को शॉर्ट करके बता रहा हूँ, पर रिलेक्टेंटली आया और इतने फेयरवेल पार्टीज वगैरह हुए और आके मुझे लगा कि मैंने गलती कर दी, पर एक महीना लिया, फिर मैंने कहा नहीं, बेसिकली आई थॉट आई विल गो बैक। मेरे पास एक प्लॉट था लक्ष्मी नगर में, मैंने कहा वो बेच दूंगा, ICCR को दे दूंगा कि आप ये पैसे मैं नहीं मैं कर रहा, पर फिर मुझे लगा बेसिकली आई मराठा, वो खून भी आता ही है ना, आई विल लुक लाइक ए डिफीटेड सोल्जर, इसको इतनी बड़ी बड़ी फेयरवेल पार्टी से क्या, एक महीने वापस आ गया, तो एक महीना लिया, पर लेकिन शुरू किया तो वो दिन का 72 का बात है, वो भी फरवरी मंथ में, बहुत सारी मेरी बातें सुनी, वो भी फरवरी था, तो मैंने 73 में शुरू किया, एंड पे गया था। तो वहां पर देखो, वहां मैंने गवर्नमेंट ने 3 साल के लिए बोला था, वहां 8 साल रखा मुझे, आई एम द ओनली वन उसको कंटिन्यूस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रखा, 4 साल गायना 4 साल ट्रिनिदाद। वहां पर जब मैं गया था तो लड़के भी लड़कियों का कपड़ा पहन के वो हेलन का रिकॉर्ड चला के हेलन का डांस करते थे उसी जमाने, वो लोग मेरा एक स्टूडेंट जिसको आजकल सरस्वती ने कई बार नाम नहीं बताया कि वो, और जिसका नाम लेती हूँ फिलिप नहीं रहा, अफ्रो करीबियन बॉय फिलिप मैकलिंटॉक और एक मुमताज अली, इन लोगों को मैंने भेजा वहां से इंडिया में, और फिलिप तो मेरा इतना नाम क्या, महाराज जी के, महाराज जी ने उसका डांस देखा, और मेरे कथई वाला एक पोज है, उसने जिसे लिया तो वो बोले
महाराज जी ने कमेंट किया उसको कि ये बोलने का जरूरत नहीं, इसके डांस है कि ये प्रताप का स्टूडेंट है। तो वो मोमेंट पता नहीं कैसे मेरा इम्प्रोवाइज हो गया था, वो सबको बहुत अच्छा लगता था सम पे वो ऐसा करके क्या। तो वो देखिए वहां पर है, अब चल रहा है त्रिनिदाद में, 8-4 साल रहा हूँ और गयाना वहां चल रहा है, नॉर्वे में है, कनाडा में है, कनाडा में पद्मिनी पूरा डांस ड्रामा किया था, 25 लड़कियां 15 लड़के। क्या बात, कनाडा में मेरे क्लासेस चल रहे हैं मेरे स्टूडेंट, अभी आया हूँ जुलाई में परफॉर्मेंस करके कनाडा में, और यहाँ स्कॉटलैंड में है, नॉर्वे में है, और इंग्लैंड में तो 40 साल होने आया है, यहाँ एक वीक के लिए आए थे हॉलीडेज के लिए ऑन द वे। पर तो आपको क्या लगता है कि मतलब परफॉर्मेंस और सिखाना, ये दोनों में संतुलन बना के रखने से क्या डांसर का जो मतलब आर्टिस्टी और फाइनेंस, इसमें बैलेंस ज्यादा होता है, आपको क्या लगता है? कई लोग क्या करते हैं कि मैं सोचता हूँ सिखाना बहुत इंपॉर्टेंट है इवेंचुअली, मतलब क्योंकि प्रोग्राम कितने बड़ा परफॉर्मर हुआ, अब अक्रम की बात अलग है, उसका एक दूसरा लेवल हो गया है, पर जनरली सिर्फ हम सोचे कि परफॉर्मेंस के ऊपर ही हम सरवाइव कर लेंगे तो वो जरा मुश्किल होता है। तो और फिर आगे भी तो बढ़ना चाहिए ना, हमारे ऊपर ही गाड़ी क्यों रुक जाए, आगे भी बढ़ना चाहिए, पर उनको फिर पूरी ईमानदारी सिखाना चाहिए आपको। ये मेरा रहता, कई बेचारे ये मैंने देखा, और मैं यहाँ पर मेरे स्टूडेंट से बोल देता हूँ, मेरे पास आते हैं कि भैया तो तुम्हारे पास पेशेंस हो, और यहाँ हम लोगों जैसे तो है नहीं, हम तो 8-8 घंटा रोज करते थे, उतना तो मैं एक्सपेक्ट नहीं करता, पर लेकिन हम जो भी यहाँ सीखो, वंस इन इंडिया का ट्वाइस वीक सीख रहे, उसका रियाज करो, और उसके उतना मेरे को जब तक मुझे तसल्ली नहीं होगी मैं आगे नहीं जाऊँगा, इतना पेशेंस हो तुम्हारे पास और तुम घर पर भी रियाज कर सकते हो सीखो, तो फिर यहाँ पर बहुत सारे हो गए हैं। आई वॉज द फर्स्ट वन इंग्लैंड में, आई एम द फर्स्ट वन टू स्टार्ट कथक, पहले ही दिन भवन में 40 स्टूडेंट आ गए थे, तब ये बात 1980 की है, सितंबर की, तब तो पहला क्लास इंग्लैंड में खुला जहाँ पहले दिन 40 स्टूडेंट आ गए थे भारतीय विद्या भवन में, ने मेरे को इनवाइट। तो वहाँ आपने एज अ टीचर गए थे इंग्लैंड में भारतीय विद्या भवन में सिखाने? अरे मैंने बहुत बड़ा सेक्रीफाइस किया उसके लिए, आज खुल के बता रहा हूँ बिल्कुल सबको कि जब मेरे 8 साल पूरे हो गए तब मेरे को वापस में लौट रहा था, बाय द टाइम मेरा टाइम हुआ मैंने वहां गयाना में इतना काम किया था भाई, मैंने डांस ड्रामा किया था ट्रिब्यूट टू त्रिनिदाद, जिसमें ये दिखाया था कि हाउ द ब्लैक पीपल केम एज ए लेबर, नो एज ए गुलाम बना के लाए थे, स्लेव बना के लाए थे अंग्रेज लोग, और हिंदुस्तानियों को मजदूर बना के लेके गए थे, उस 4-5 पीढ़ियां हो गई हैं, तो उस थीम पर मैंने बनाया था कि हाउ दे केम, उनकी अब कैसे आज के डेट में इंजीनियर्स एंड डॉक्टर्स एंड बड़े मकान 4-4 गाड़ियां हैं, तो वो सारा वहां के प्राइम मिनिस्टर को कटपट जोसेफ था नाम मिनिस्टर ऑफ कल्चर का, और उनका ना एरिक विलियम थे प्राइम मिनिस्टर, आई एम टेलिंग द फैक्ट, उनके नाम बता रहा हूँ, मुझे उन्होंने कहा आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की टिकट से वापस जाइए, लेकिन नाउ यू आर कमिंग फॉर अस एंड नाउ टुडे पब्लिकली आई एम टेलिंग यू $5,000 ए मंथ पर मंथ सैलरी, विच इज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से क्या मिल रहा होगा तनख्वाह, सोच सकते हैं आप, वहां पर कोई कंपेरिजन नहीं, $5,000 ए मंथ सैलरी, लिविंग हाउस घर भी देखा है बढ़िया बंगला वो दिया जाएगा, मिनिस्टर लेवल का होगा, और 6 मंथ्स आप फ्री ड्यूटी कुछ भी मंगवा लीजिए, तो अपना सारा सामान छोड़ के हम तो इंडिया जा रहे थे, इंडिया गए सूटकेसेस लेके, सिर्फ यहाँ लंदन में 1 वीक के लिए रुके थे, द भवन केम टू नो अबाउट मी कि मैं आया हुआ 1 वीक के लिए यहाँ पर, द भवन भी नया था एकदम, 2-1.5 साल हुआ था शुरू होने को, उनके पास 3-4 टीचर्स थे, स्टूडेंट भी बहुत मुश्किल से, डांस का कुछ नहीं था, तो उनने मुझे पकड़ा, वो कहा आप यहाँ आए, मैंने इवेंचुअली आई एग्रीड फॉर 4 वीक्स, पर उन्होंने जैसे पहले दिन अनाउंस किया 40 स्टूडेंट आ गए यहाँ पर, उसमें कई जो अगर यहाँ वाले सुन रहे होंगे तो सुषमा मेहता और निगर और असावरी मेरी बेटी, ये सब वही तभी शुरू है, तो 40 स्टूडेंट पहले दिन आ गए थे उनके, और तब उन्होंने देखा मेरा सिखाना, और वो तो उन्होंने कहा मुझसे आप तो बस अब यहीं रह जाइए, अब मैंने कहा मेरे को तो इतना बड़ा ऑफर, लेकिन वो लेटर राइटिंग में मेरे पास लेटर था प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस से,
वो आप लोग बिलीव नहीं करेंगे इस बात को, वो आज भी है वो लेटर, तो उन्होंने कहा आप यहीं रह जाइए। और वो बहुत सोचना पड़ा मुझे, एक चीज ने अट्रैक्ट किया, मैंने वो देखा एयर इंडिया का एडवर्टाइजमेंट कि £300 में आई कैन गो टू इंडिया। तो मेरा दिल तो हिंदुस्तान में रहता आज के डेट में भी, मैंने कहा ये तो बहुत बढ़िया है। बहुत सोचना पड़ा, इट वॉज वेरी हार्ड फॉर एनीबडी टू थिंक, यू विल नॉट बिलीव बट इट्स फैक्ट इन हिस्ट्री। आई फोन देम एंड आई सेड, आई डिडंट टेल देम व्हाट आई एम गेटिंग हियर, आई सेड इन हियर आई एम गेटिंग एन ऑफर टू लिव हियर, बिकॉज़ व्हाट आई थॉट हियर वहां आई विल मेंट मन, कितना सिखा लिया है, स्टूडेंट इतने तैयार हो गए, वहां पैसा तो बैंक में बहुत भरता रहेगा, मेरे को एक प्राइवेट क्लास था दो दिन के लेता था, उससे घर चल सकता था और पूरा पैसा बैंक। पर यहाँ इस कंट्री में जरूरत है, यहाँ कथक का नाम निशाना नहीं है, कोई सिखाने वाला नहीं, कोई नहीं है। तो मैंने उनको फोन करके बोला, तो बोले आवर डोर्स आर ऑलवेज ओपन फॉर यू एंड इट्स वेरी गुड, आई डिडंट टेल देम कि व्हाट आई एम गोइंग टू गेट हियर। 418 pounds a month, पाउंड में ये सैलरी यहाँ मुझे भवन दी, 418 pounds ओनली, और घर नहीं, आप अपने देखिए। एंड इमेजिन आई लेफ्ट दैट $5,000 a month प्लस हाउस, वो छोड़ के मैंने यहाँ पर एक्सेप्ट किया, नो रिग्रेट। आज मुझे बहुत खुशी है कि इंग्लैंड में आज क्या लेवल है कथक का, और इसको ये हिस्ट्री इसको कोई झुटला नहीं सकता। तो मैंने सेक्रीफाइस किया है, ऐसी बात नहीं है ये इसके लिए। तो अब मेरे गुरुजी को तो भी बात ही बताई नहीं, मैंने आज इतना पब्लिकली बता रहा हूँ ये सब, बिल्कुल नाम लेकर और एक्चुअली वो ले मेरे ख्याल से आप जो सैक्रिफाइस किए थे और उसी लिए आपको जैसे कि हाईएस्ट जो सिविलियन अवार्ड जैसा कि MBE आई थिंक इंग्लैंड का जो ब्रिटिश मेंबर ऑफ क्या MBE नो द अवार्ड किनका वहाँ के प्राइम का बात कर रहे हैं यूके का जो जो सिविलियन अवार्ड हाँ वो बड़ा रह रहे हो। आई वाज पद्मश्री तो भगवान गुरु प्रसाद वहां मिला हुआ था, वो तो ठीक था, वो भी बहुत बड़ी बात थी मेरे लिए। तो पर यहाँ का वो 100 साल पुराना अवार्ड है क्वीन का MBE, तो वो इस साल मुझे मिला है। MBE का मतलब होता है मेंबर ऑफ ब्रिटिश एम्पायर, तो वो प्राइम मिनिस्टर के यहाँ के प्राइम मिनिस्टर की चिट्ठी आई थी, आई विल ग्लैड ही विल एक्सेप्ट इट। आई वाज सो टच्ड कि एक तो अवार्ड देने पर इतने पोलाइटली पूछ रहे हैं कि वी हैव डिसाइडेड फॉर योर कॉन्ट्रीब्यूशन एंड ब्रिंगिंग डिफरेंट। एक बात और है जो मेरे साथ जुड़ी है, एंड आई एम द फर्स्ट, जल्दी भी बता रहा हूँ आपको, इंडिया में मेरे साथ फर्स्ट वन बहुत सारा जुड़ा हुआ है। जैसे मैं फर्स्ट शागिर्द महाराज जी का, ऐसी बात कई सारी जुड़ी। फर्स्ट वन, आई एम द फर्स्ट वन इंडिया में, 4 क्लासिकल डांस स्टाइल थे उस टाइम पर, मैंने सोनल मानसिंह के साथ में आई एम द फर्स्ट वन टू ब्रिंग कथक एंड ओडिसी टुगेदर, और तैयार करके फिर महाराज जी को बिठाया और गुरु केलचरण बाबू को बुलाया, उनको दिखा के ये मैंने तैयार करा है, आप बोल दीजिए। मैंने इसकी आइडेंटिटी रखी है, ताल और स्वर कॉमन रख के हमने कॉम्पोजिशन कर रहे हैं। तो देखिए आप हाँ कहेंगे तो मैं डालता हूँ, एंड यू विल नॉट बिलीव। वो इतना हिट हुआ कि जो बम्बई में किया था सलमान सिंह का मेरा कथक करे बाबू खुद बजाए हैं उसमें, बहुत प्यार करते थे मुझको। तो उसमें मैं पहला व्यक्ति हूँ जिसने, जो आज तो बहुत सारा मेल में मिस करते हैं, पर इंडिया में मैं वो 67 का बात बता रहा हूँ, मैंने वो 69 कथक और ओडिसी को एक साथ किया। उसके बाद तो ब्रजनारायण जी ने बम्बई में जुगलबंदी फेस्टिवल ही शुरू कर दिया था। बाहर आके मैंने फ्लेमिंगो और अफ्रो कैरिबियन, फर्स्ट फ्लेमिंगो बहुत फेमस हुआ मेरा, फ्लेमिंगो के साथ कथक किया। वो ये मैंने रिसर्च किया कि जो फ्लेमिंगो है वो ओरिजिनेटेड फ्रॉम इंडिया, वहां के वो ये सब रिसर्च करने के बाद मैंने उसके तो पूरे दुनिया में बहुत शो किए हैं। मैंने इंडिया में 15 प्रोग्राम किए हैं उसके, आपका जो जर्नी रहा तो मतलब इतने पुराने दिन से आप इस फील्ड में है और कैसे कैसे टाइम बीत गए वो भी मतलब किसी को पता नहीं चला, क्योंकि आप बस उसी को पकड़
के चलते हुए आज इस मकाम पे आए, और ये हमारे लिए तो सच में, और हमारे लिए और आने वाले पीढ़ियों के लिए ये एक मतलब मिसाल जैसा होगा कि तो वो कैसे अपने जीवन को आगे बढ़ा कर ले चले, और उसमें चलने के लिए उसको कितना हिम्मत रहना चाहिए और क्या क्या सैक्रिफाइस भी करना पड़ता है, ये सबको लेके बस टाइम भी हमको देख के चलना पड़ता है। तो मैं आपसे गुजारिश एक बात, मैं कुछ भी आपकी बात काट रहा हूँ पर बाद में रिग्रेट होगा। मैं उस वातावरण में बड़ा हूँ, देखो बड़े बड़े नाम ले रहा हूँ, पंडित सुंदर प्रसाद जी गुरु जी जयपुर, और उन्होंने महाराज जितेंद्र की शागिर्दी हाँ, की, पता है उस्ताद हरदीप खान साहब, अमजद और हम जिनको मेरे छोटे भाई मेरे दोस्त बहुत क्लोज फ्रेंड है हम लोग, जिनको आप सब लोग उस्ताद अमजद अली खान के नाम से जानते हैं, उनके फादर उस्ताद हाफिज अली खान साहब, वो बड़े वाले डागर साहब, सिद्धेश्वरी देवी, इन सब लोगों के बीच में मैं पला बड़ा हूँ। हालांकि मेरे फैमिली बैकग्राउंड डिफरेंट है, तो यहाँ भी आज भी मेरी वो पुरानी वैल्यूज के साथ यहाँ पर है, और मेरे स्टूडेंट्स कई बार कहते हैं कि यू आर लाइक ए ब्रिज फॉर अस, कि यहाँ के अंग्रेज लड़कियों को संस्कृत के जो सब हमारे कोर्स बहुत हार्ड कोर्स है, यहाँ के एग्जाम्स होते हैं, उन लोगों को श्लोक याद करने पड़ते हैं, वंदना के इसके उसके जो भी हैं, पर जो वैल्यूज हमारे हैं ट्रेडिशनल वैल्यूज, वो मैंने सिखाई है अपने स्टूडेंट्स को। तो वो लोग बोलते हैं यू आर लाइक ए ब्रिज, क्योंकि मैं उन लोगों के बीच में बड़ा हुआ हूँ, जन्म चाहे मराठा फैमिली में हुआ था पर मेरे टीनेजर से बड़ा मैं हुआ हूँ उन बड़े कलाकारों का, जो इतने महान थे, बड़े शंभू महाराज जी, अरे उनका एक टुकड़ा बोलता हूँ, टक टक तिगड़ा दिग दिग तिगड़ा दिग दिग टक टक प्रोग्राम होता है उनको भूलते जा रहे हैं लोग, शंभू महाराज जी की बात कर रहा हूँ, क्या इंसान थे वो, उनका इतना प्यार मिला है हमें, तो ये उनसे सीखा नहीं, उनका प्यार बहुत मिला, वो बहुत प्यार करते, तीर्थ मेरा अजमानी, हम दोनों उनके फेवरेट थे, तो उनसे बातचीत बोलते, उनका मैंने टुकड़ा बताया उनका, और ये टुकड़ा मैं अपने हर प्रोग्राम उनको उनकी याद से उनके नाम से याद खुद करता हूँ, तब भी स्टूडेंट से करवाता हूँ। वही तो मतलब यही तो ट्रेडिशन, यही तो ट्रेडिशन है कि पुराने गुरुओं ने जो किए हैं उसके बलबूते पर ही हम जितना भी आगे करें, मतलब पर वो जो बेस है वो तो उन्हीं का देन है ना, तो उनको बिल्कुल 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 है। और सुनो एक छोटा सा वो जोक है, बड़े लोग कितने भोले थे, देखो आज अब मेरे पास इतनी बातें हैं कि तुम्हारा एक घंटा भी कम पड़ेगा, मैं उन लोगों की बातें बताना चाह रहा था, एक एक चुटकुला बताता हूँ। देखो आजकल सुनते हो कि अवार्ड के लिए कितनी लड़ाइयां होती हैं, कोई कहता है उनको ये क्यों दिया, मुझे मिलना चाहिए था उसको, उनका देखो क्या हुआ था कि उस्ताद हफीज खान साहब को मिला था पद्म भूषण और शंभू महाराज जी को मिला था पद्मश्री। अब हम खड़े हैं, हमारे सामने ये बात हो रही है, शमारा जी बता किस किस दिल के इंसान थे, उनसे कह रहे अमा तुम्हें तो मिल गया पद्म श्री और हमें क्या मिला पद्म चिरी, और दोनों हंस रहे हैं, क्या क्या मन था। देखो आजकल लड़ाइयां होती हैं और वो लोग मजाक बना रहे हैं, मजाक कर रहे हैं, हंस रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं इस बात को कि तुम्हें पद्म भूषण मिला है, मुझे पद्मश्री मिला है, पर कितने जोक से शमारा जी बात करें, वो उससे आपको समझ में आया कि उन लोगों का अप्रोच क्या था, उनको इन बातों से कोई मतलब नहीं था, संत लोग थे बिल्कुल सच में। पंडित गुरु सुंदर प्रसाद जी की मैं आई एम वन ऑफ दोस, मैं एंटायर लखनऊ का हूँ और मुझे जयपुर घराने से भी बहुत बिल्कुल बिल्कुल कथक तो है ना, तो कथक ही है, हिस्टोरिकल रीजन है जिससे ये हो गया उनके सब सब बिल्कुल। तो ये एक चुटकुला मुझे याद आ गया, तो मैंने बताया कि वह कैसे लोग उन लोगों के बीच में बढ़ाऊ, इसलिए तब दिन बाहर रखे भी आज भी ठेठ देसी हूँ, मेरे को कई चीज आती नहीं नहीं वो हम सबको पता है। बस लास्ट में अगर आप सबके लिए कुछ मैसेज देना चाहेंगे ताकि वो अपना दिशा को मतलब बना के चले और कैसे अपना संतुलन बना के चलना चाहिए आपके हिसाब से। मैं ये चाहता हूँ के सभी ये लड़का लड़की ऐसे कोई नहीं, सभी डांसरों का, सभी डांसर, हाँ सभी के लिए मैं कहता हूँ, सभी के लिए कह रहा हूँ, एक तो उनको अपने गुरु के प्रति, पहली बात तो अपना वक्त लेना चाहिए गुरु बनाने के लिए, शॉपिंग नहीं करना चाहिए, थोड़ा
थोड़ा वक्त ले लो आप, लेकिन जहां आपकी मन और आत्मा की हाँ ये उनसे सीखना, फिर उनसे बन उनसे सीखो, और अगर आपको करना है तो कुछ और फिर उनके आज्ञा लो, उनसे पूछो कि आप कर सकते हैं, और वो अपने गुरु के प्रति आपको ईमानदार रहना चाहिए पूरे पूरे, और उनकी सेवा हमेशा करते रहना चाहिए, ये मेरा उनका है आज के डेट में भी एक है, क्योंकि गुरु बहुत बड़ी चीज है। और मैं हमेशा बोलता हूँ कि माँ बाप का स्थान ऊंचा है सबके लिए, पर कलाकार के लिए गुरु का स्थान माँ बाप से थोड़ा सा ऊंचा है। जब कोई नया कलाकार आता है कोई उसके माँ बाप का नाम नहीं पूछता है, ये पूछते हैं कि इसके गुरु कौन है, बिल्कुल यही एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ। तो वो कलाकार के साथ गुरु का स्थान सबसे ऊंचा है, उनसे रख के, और साधना मेहनत तो बहुत, आज इस उम्र में भी हम करते हैं प्रैक्टिस करते हैं, लोग तो हैरान, आप अभी भी प्रैक्टिस करते हैं? कई मेरे कोलीग्स पूछते हैं, मैंने कहा हाँ रियाज करते हैं, जब सीखते थे 8-8 घंटा हम करते थे, घुंगरू नहीं खुलता, वहीं पर रहते थे केंद्र के उसमें, वहीं पर रहते थे और वहीं पर सब कुछ रियाज भी हो रहा है, और सब लोग, एक बात बहुत अच्छी थी उस समय, ये नहीं था कि डांस का स्टूडेंट है गाने का स्टूडेंट, इन सब बड़े बुजुर्ग लोगों का जो कि गाने के उस्ताद थे सरोद के उस्ताद थे, उनका आशीर्वाद, उनका संरक्षण सपोर्ट, मॉरल सपोर्ट हमको मिलता रहा। गुरु सुनंद प्रसाद जी का इतना प्यार था मेरे ऊपर, मैं बता नहीं सकता, कई बातें कई कितनी सारी बातें हैं मेरे साथ, तो बस क्योंकि सबसे पुराना हूं ना, महाराज जी का एक आज नहीं, सबसे ज्यादा इसीलिए नाम है। और मेरे लिए मतलब मेरे लिए नहीं, हम सबके लिए ये बहुत ही मतलब आशीर्वाद जैसा हो गया, क्योंकि आपका इंटरव्यू मिला है मेरे इस जो डिस्कशन है इसके लिए, और क्योंकि इससे क्या हो सकता है कि आगे वाले आने वाले जो पीढ़ी है उनको एक दिशा मिल जाए, और वो अब क्योंकि अभी जो हालत चल रहा है मतलब फिनेंशियली सब कुछ सबका प्रोग्राम जा रहा है और मतलब कैंसिल हो रहा है, क्लास भी बहुत कम हो गया, पर उससे भी मतलब इन सबके आगे जो विश्वास है, जो लगन है, मतलब जो अपने मतलब भगवान के ऊपर या तो अपने गुरु के ऊपर या अपना काम के ऊपर जो जिसके मकाम पे वो आगे चल सकते हैं, ये सबसे बड़ी बात होगा। तो थैंक यू। हाँ है, मेरा मैं अपना उदाहरण दिया हूँ ना, इसीलिए ऐसे के हैं जो कर रहे हैं और मेहनत करें और अपने, हाँ एक वक्त तो बहुत खराब चल रहा है, बस हम तो प्रार्थना करते हैं, क्योंकि मुझे लग रहा था हम बहुत अच्छे वक्त में जी रहे थे, हर हाँ चीज इतने, आज इतने दूर बैठ के हम लोग बात कर रहे हैं एक दूसरे के सामने बैठ के, ये वक्त कितना अच्छा वक्त है हर तरीके से, और हर तरीके से हमारे भारत में भी मतलब हर चीज ऊपर आई थी, कला भी सब कुछ, और ऐसे वक्त में तो बस एक ही बात, और हमारे हाथ में तो कुछ नहीं है, सबके लिए प्रार्थना कर सकते हैं, ईश्वर करे कि जल्द से जल्द ये खत्म हो किसी दिन, और बहुत कठिन समय से हम लोग गुजर रहे हैं, इस समय हमें एक दूसरे का जो कुछ कर सकते, मैं अपने लेवल पे जो भी कुछ कर सकता हूँ करता रहता बिल्कुल हूँ, हम आप मुझसे सभी भी कुछ कहना ना चाहता कुछ हूँ कि जो करने का कोशिश कर रहा हूँ। कर सके एक दूसरे के लिए करना चाहिए इस समय, जो भी सहायता कर सके ये मेरा, और मैं किसी के लिए कुछ कर सकता हूँ तो मुझे अप्रोच कर सकते हैं लोग, बस यही मैं कहता हूँ। वही वही दुआ है, ठीक है, बस आप यही खुश दुआ रहे करता हूँ मैं, और ऐसे ही और सबको इंस्पिरेशन देते रहिएगा। तो प्रणाम। अब पता नहीं कितना टाइम है मेरे पास, 80 के करीब, मैं तो 78 कंप्लीट किया है ना अभी इसी लास्ट मंथ, अब कितना टाइम मेरे पास मुझे नहीं मालूम, लेकिन जब तक हूँ आखिरी दिन तक मैं चाहता हूँ कुछ ना कुछ करता ही रहूँ, बस यही मांगता हूँ। बस बस नहीं नहीं बस बस ठीक है। ओके नमस्ते। गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस, बहुत अच्छा है, जियो जियो, बहुत प्यार।